हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। मैं आज आपके लिए बहुत अच्छा टिप लेके आई हूँ। अगर आप स्नोरिंग से परेशान हैं, किसी के खर्राटों से परेशान हैं, सो नहीं पाते, तो ये बस 1 महीना करें और खर्राटों से आपको निजात मिल जाएगी। आपको क्या करना है, 1 गिलास पानी लेना है, उसमें डालनी है 1 चुटकी हल्दी, थोड़ा सा जीरा, थोड़ी अजवाइन और थोड़ी सी इलायची। इन चारों को आप पानी में बॉईल करें और बॉईल करके इसे रोज़ डेली पी लें सुबह के टाइम। आप देखिएगा 30 दिन में खर्राटों से निजात मिल जाएगी और आप गहरी नींद में सो पाएंगी। ज़रूर करिएगा और फिर मुझे बताइएगा। अगर आपको हमारा ये चैनल पसंद आया हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।